कैसे हैं आप सब लोग। बहुत बहुत स्वागत है आपका न्यू टैक अभिषेक में। तो फ्रेंड्स एक और फिर से मैं आपके लिए कैसे कमाल की एप्लीकेशन लेके आ गया हूँ जिसके अंदर काफ़ी सारी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट रिंगटोन मिल जाती हैं जिसको बिना डाउनलोड किए आप अपने मोबाइल में यूज कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने बिल्कुल सही सुना। तो फ्रेंड्स वो कौन सी एप्लीकेशन है, कहाँ से डाउनलोड करना है, क्या क्या सेटअप करना है, यूज कैसे करना है, इस वीडियो में आपको सब कुछ बताऊंगा। फ्रेंड्स वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को इसके बिल्कुल याद कीजिएगा ताकि जो कुछ मैं आपको समझाऊंगा आपको प्रॉपर रूप से अच्छे समझ में आ जाए। और फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यहाँ पे जो आप वीडियो देख रहे हैं उसमें आपको लाइक के बटन दिखाई दे रही होगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो फ्रेंड्स इस लाइक के बटन को प्रेस करके हमारी वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ पे जो रेड कलर के सब्सक्राइब के बटन दिखाई दे रही है प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में जो बेल आइकन दिखाई दे रही है उसको प्रेस करके यहाँ पे ऑल बटन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं फ्यूचर में जैसे ही नई वीडियो अपलोड करूँ उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए और वीडियो को मिस बिल्कुल भी ना कर पाए। उसके बाद यहाँ पे देखिए कमेंट सेक्शन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आपको सिंपली से लिख देना है फ्री रिंगटोन। तो फ्रेंड्स इतना लिख के आपको सेंड कर देना। उसके बाद यहाँ पे आपको टाइटल प्रेस करना है। टाइटल प्रेस करते वीडियो के डिस्क्रिप्शन ओपन होकर आ जाएगा, यहाँ पे डाउनलोड एप्स का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके नीचे एक एप्लीकेशन की लिंक मिल जाएगी जहाँ जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं जिसका आपको कोई रिचार्ज देना नहीं पड़ेगा। जैसे ही आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपको काफ़ी सारी रिंगटोन मिल जाएंगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको देख सकते हैं इतनी सारी रिंगटोन मिल जाती हैं। तो इनको सुनने के लिए आपको यहाँ पे प्ले के बटन में प्रेस करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप प्ले के बटन में प्रेस करके यहाँ पे आप सुन सकते हैं। यहाँ पे मैंने साउंड धीमा किया है क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे मैं कुछ इशू वगैरह आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको इनमें से जो पसंद आती है तो उसको सेट करने के लिए यहाँ पे आपको सेट का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ से आप सेट के ऑप्शन में प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको रिंगटोन सेट करने का सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे जहाँ पे भी आपको सेट करना हो यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स।